क्या आप भी दोपहर के खाने के बाद एक लंबी नींद लेने के शौकीन हैं? आइए जानते हैं कि आयुर्वेदिक के अनुसार दिन में सोना क्या हो सकता है हानिकारक। आयुर्वेद की जो पुस्तक है चरक संहिता है जिसका सूत्र कहते हैं दिन में सोने से शरीर में कफ भी असंतुलित हो सकता है, जिससे सर्दी, खांसी, सिर दर्द और चिड़ापन जैसी समस्याएं हो सकती है। लंबे समय तक इस आदत को बनाए रखने से शुगर, कैंसर और मोटापा जैसी गंभीर बीमारियां भी हो सकती है। आयुर्वेदिक डॉक्टर वीके पांडे के अनुसार दिन में लंबे समय तक सोने से पित्त अनबैलेंस हो सकता है, जिससे विभिन्न स्वास्थ्य समस्याएं जैसे लीवर की समस्या, कब्ज, एसिडिटी, सर्दी, खांसी और चिड़चिड़ापन हो सकता है। इसके अलावा लंबे समय तक इस दिनचर्या का पालन करने से शुगर, कैंसर और मोटापा जैसी गंभीर बीमारियां हो सकती है। इसलिए दिन में भोजन करने के बाद केवल आधे घंटे तक रेस्ट करने की सलाह दी जाती है। दिन में आप सोते हैं उस समय दिन का जो टाइम होता है वो पित्त प्रधान का होता है। आप तो अगली बार जब आप दोपहर में सोने का मन बनाएं तो आयुर्वेद की इस सलाह को ज़रूर याद रखें। स्वस्थ जीवन के लिए प्रकृति के नियमों का पालन करें। लोकल 18 रांची से शिखा श्रेया की रिपोर्ट। इस वीडियो में दी गई जानकारी डॉक्टर के अनुसार है, लोकल 18 इसकी पुष्टि नहीं करता है।